नमस्कार। मैं अमरिंदर कुमार गुप्ता, एक स्वास्थ्य कर्मचारी। आप लोगों से विनम्र निवेदन है कि थोड़ा मेरा बात को ध्यान से सुनिएगा। कि जब भी मौसम चेंज होता है या ज़्यादा सर्दियां होती है या गर्मियां होती हैं, उस कंडीशन में बच्चों में प्रॉब्लम, खांसी, जुखाम, निमोनिया या बड़ों में भी खांसी का प्रॉब्लम अक्सर हो जाती है। और खास करके छोटे बच्चे निमोनिया के शिकार हो जाते हैं। सर्दी बढ़ती है या सर्दी ज़्यादा होती है या सर्दी उतरती है या सब जब भी मौसम चेंज होता है उस कंडीशन में, या कई बार गर्मियों में भी हो जाते हैं। कई बार गर्मियों में भी देखे गए हैं ये सब, और निमोनिया की प्रॉब्लम। तो इसीलिए आज हम बात करेंगे कोल्ड के कफ के बारे में। कोल्ड और कफ क्या है, यही मेन सबसे बड़ा रीजन है निमोनिया डेवलप करने का। और बच्चों बड़ों सब लोग परेशान होते हैं। कुछ लोग जिसको थोड़ा सा भी मौसम से एलर्जी होती है उसकी खांसी ठीक ही नहीं होती है। उस विषय पे बात करें। उसके पीछे कई रीजन है। पहला रीजन, जो कि हम बड़े लोगों में खाने पीने का कंट्रोल नहीं करते हैं। ऑयली चीज खाएंगे, तुरंत पानी पिएंगे, तो खांसी कभी नहीं जाएगा। इस चीज को ध्यान रखिए। ऑयली खाएंगे और तुरंत पानी पिएंगे, खांसी कभी नहीं जाएगा। ऊपर से ठंडा चीज खाने से कभी भी परहेज करें। लेकिन हम मानेंगे नहीं, खाएंगे तो दवाई तो खा ही रहे, ठीक हो जाएंगे। लेकिन ऐसे नहीं होता है ना। दवाई तो अपना काम कर रही है, लेकिन आप प्रॉपरली अपना काम नहीं करते। उसके बाद बच्चों में देखते होंगे निमोनिया की प्रॉब्लम हो जाती है, लंग्स बहुत तेजी से चलने लग जाती है। उस कंडीशन में हॉस्पिटल के चक्कर लगा लगा के परेशान हो जाते हैं और बच्चे जल्दी से ठीक भी नहीं हो पाते। अगर दूध पीने वाले बच्चे हैं तो कहीं ना कहीं उसकी माँ जिम्मेवार है, क्योंकि माँ अगर परहेज नहीं करेंगे तो दूध के थ्रू बच्चों में वो चीज जाता है, तो बच्चों में ये दिक्कत आती रही रहेगी। तो फिर कहेंगे खाते हो हमें, बच्चों को क्या से रिश्ता है? रिश्ता बहुत बड़ा रिश्ता है, क्योंकि आप बच्चे की माँ हैं, आप बच्चों को दूध पिला रही हैं, दूध के थ्रू उसको सब कुछ मिल रहा है। और ऊपर से नहा के आएंगे तो कम से कम नहाने धोने के पहले बच्चों को दूध वगैरह पिला दें। नहा के आने के बाद तुरंत कभी भी बच्चे रो रहे कुछ रहे तो उसको दूध ना पिलाएं। दूध पिलाने, क्योंकि आपका शरीर ठंडा है तो आपका दूध भी ठंडा होगा। अब ठंडा जब दूध पिएगा तो छोटा बच्चा उस चीज को झेल नहीं पाता है। उस कंडीशन में ये भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम आती है, लेकिन ऐसा नहीं करते हैं आप। सर्दियों में ये प्रॉब्लम अक्सर आती है, गर्मियों में भी ये प्रॉब्लम अक्सर आती है। चाहे गर्मी हो या सर्दी हो या जब भी मौसम चेंज करे, छोटे बच्चों पे बहुत ज्यादा केयर करना पड़ता है। खांसी, जुखाम, निमोनिया का जैसे मैंने पहले ही बता दिया, इस चीजों पर ध्यान रखना। बड़ों में ही आप देखते होंगे जब खांसी आ जाती है, कहते हैं हम 2-2, 3-3 कप सिरप पी गए, ठीक ही नहीं हो रहे। उसके पीछे भी कई रीजन है। मौसम में पॉल्यूशन इतनी है, कई बार डस्ट के कारण एलर्जी है, उनको धुआं से एलर्जी है, कुछ खाने पीने का परहेज कर नहीं रहे हैं, तो उस कंडीशन में ये सब दिक्कतें आती हैं। और ऊपर से उसमें भी 3-4 हफ्ते से ज्यादा हो जाए तो कराना जरूर है। हम क्या करते हैं, टेस्ट भी नहीं कराते हैं, लेते रहते हैं, सेल्फ मेडिकेशन करते रहते, तो उस कंडीशन में प्रॉब्लम बढ़ती ही जाती है। बड़ों लोगों में अक्सर देखा गया सेल्फ मेडिकेशन बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा। यहाँ तो छोटे बच्चों में भी लोग कर देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए छोटे बच्चों में। लेकिन छोटे बच्चों में फिर भी बहुत कम है, रेयर ही है। लेकिन बड़ों लोग अक्सर ये गलतियां करते हैं, इस कारण से अक्सर वो बहुत प्रॉब्लम डेवलप हो जाती है। अब बाद में वो उसको हैवी एंटीबायोटिक या लंबा टाइम तक दवाइयाँ खानी पड़ती है, फिर वो ठीक हो पाते हैं। और उसको बहुत सारी टेस्टें भी करवानी पड़ती है, जो स्टार्टिंग में शायद ये गलतियाँ न किए होते तो ये दिक्कतें नहीं आती। इसलिए हम आपसे विनम्र निवेदन करेंगे, तो कभी भी खांसी, जुखाम, निमोनिया टाइप बच्चों में हो जाए, या ज़्यादा तेज सांसें चलने लगे, या ब्रोंकाइटिस का प्रॉब्लम, मतलब जो अस्थमा का प्रॉब्लम हो, इस सब कंडीशन में लापरवाही ना करें, क्योंकि बहुत ज़्यादा दिक्कतें आती हैं, बहुत दिक्कतें आती हैं। तो इस चीज़ को विशेष ध्यान रखें। खास करके अस्थमा पेशेंट में भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, लेकिन कई बार तो उसको सांस ही नहीं ले पाते हैं वो, तो उस कंडीशन निमोनिया निबुलाइजर वगैरह देके उनको कंट्रोल करना पड़ता है। मैंने बहुतों बार ऐसा किया है।
सांस ही नहीं आ रही, सांस ही नहीं, जैसे नेबुलाइजर देते हैं 10 मिनट में रिलीफ हो जाते हैं। तो रिलीफ होने का मतलब अब ठीक थोड़ी हो गया, रिलीफ अभी मिली है टेम्परेरी, आपको दवाई तो खानी ही पड़ेगी, रेगुलर अभी आपको दवाई खानी पड़ेगी, तब ठीक हो गया। खास करके अस्थमा वाले पेशेंट में जो सबसे ज़्यादा दिक्कतें आती है, या तो छोटे बच्चों को निमोनिया जिसका डेवलप हो जाता है उस कंडीशन में। तो बच्चों में तो निमोनिया तो आम बात है, जब भी निमोनिया की शिकायत आती है, कोल्ड की शिकायत होती है, उसको नेबुलाइजर देना ही होता है। खास करके दिल्ली में इतनी पॉल्यूटेड वातावरण में हम रह रहे हैं तो करना ही पड़ता है। और बड़ों में खासकर जिसको ब्रोंकाइटिस अस्थमा है उनको नेबुलाइजर देना अति जरूरी हो जाता है, नहीं तो सांस ही नहीं ले पाते हैं, हाफते रहते हैं, लंबे लंबे खींचते रहते हैं, बहुत परेशान बेचैन हो जाते हैं। तो इसीलिए मैं यही विनम्र निवेदन करेंगे जो कि आप ऐसी गलतियां ना करें, इस सब चीज़ों पे ध्यान दें। धन्यवाद।